को सर्दी खांसी हो गई है तो घबराइए मत। सबसे पहले तो बच्चे को गर्म और आरामदायक कमरे में रखिए और उसे खूब सारे तरल पदार्थ दीजिए। बच्चे के कमरे में ताजी हवा आने दीजिए और उसे धुएं से दूर रखिए। भाप देने से और नाक में नमकीन पानी डालने से बच्चे की सांस की नली साफ हो जाएगी। तुलसी का रस और हल्दी वाला दूध खांसी में आराम देगा। बच्चे को हल्के गर्म कपड़ों में लपेटिए और सेंधा नमक का सेक भी कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा, अगर बच्चे की हालत ज्यादा खराब हो जाए तो तुरंत डॉक्टर को दिखाइए।